5000 किसान इकट्ठे हुए और पुलिस ने वहां लाठीचार्ज किया और 50 किसान घायल हुए और कांग्रेस पार्टी का एक विधायक भी घायल हुआ है। मैं कांग्रेस पार्टी से भी आग्रह करना चाहूंगा, क्योंकि मैं इंडिया अलायंस से आता हूं, इसलिए मेरी ड्यूटी है कि राजस्थान में जहां भी किसान पे अत्याचारों को मैं पहले बोलूंगा और कांग्रेस पार्टी भी इस मामले को सदन के अंदर उठाए। कितना बड़ा मामला सभापति महोदय कि कलेक्टर एसपी को एपीओ करना चाहिए। गोलियां चली किसानों पे और एथेनॉल फैक्ट्री के अंदर राजस्थान के हमारे किसी केंद्र के मंत्री का नाम भी आ रहा है। थैंक यू श्री कंवर सिंह। उठाना चाहिए इस मामले को। मैं एक सेकंड साहब माइक, मैं कांग्रेस पार्टी से आग्रह करूंगा कि आपका बड़ा दल है, इसलिए आप भी इसको आके और किसानों को न्याय दिलाएं और इस मामले को गंभीरता से कांग्रेस पार्टी उठाएं जो किसानों ने वोट दिया आपके। थैंक यू श्री कंवर सिंह तंवर जी।